एक छोटा सा पक्षी था। वह उड़ना सीख रहा था, लेकिन बार बार गिर जाता था। जंगल के बड़े पक्षी उसका मजाक उड़ाते थे, तू कभी नहीं उड़ पाएगा। लेकिन छोटे पक्षी ने हार नहीं मानी। हर दिन कोशिश करता रहा। गिरा, फिर उठा। एक दिन वह आसमान में ऊंचा उड़ गया। सब चौंक गए और वही पक्षी अब सबके लिए मिसाल बन गया। सीख, कभी हार मत मानो, कोशिश करते रहो, सफलता जरूर मिलेगी।